نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات گرامی میں نے قرآن عظیم کی آیت تلاوت کی ہے اللہ رب العزت کا ارشاد پاک کل نفس ذائقۃ الموت اس کا معنی یہ ہے کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے پھر اللہ تبارک تعالی نے فرمایا ہے کل من علیہ فان وجہ ربک ذو الجلال والاکرام ساری دنیا فنا ہو جائے گی یہ جتنی بھی دیکھ رہے ہیں یہ فنا ہونے والی ہم ہو یا آپ ہو یا کوئی بھی جو بھی چیز ہمیں دکھائی دے رہی ہے ہر چیز فنا ہو جائے گی باقی رہنے والی ذات کیا ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ تو میرے دوستو عرض کو آیت مقدسہ میں نے اس لیے تلاوت آپ کے سامنے کی ہے کہ اس میں سب کا اتفاق ہے کوئی اس سے بچ نہیں سکتا کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا کہ اس کی موت نہیں آنی ہے اگر کسی سے یہ کہہ دیا جائے کہ تم مرو گے تو اس کو غصہ آئے گا اس کو تکلیف ہوگی کہ مجھے یہ مرنے کے لیے بد دعا کر رہا ہے یا مرنے کے لیے کہہ رہا ہے اس کی نظر میں میں کھٹک رہا ہوں یا مجھے یہ برا لگ رہا ہے یا میں بوجھ بن گیا ہوں اس کے نظر میں لیکن میرے دوستو اور وہ کو حقیقت تو کوئی چھپا نہیں سکتا اس کو کوئی چھپا نہیں پائیں گے میرے دوستو آج ہم آج ایک مرنے والے کے ایصال ثواب کے لیے ان کی مغفرت کی دعا کے لیے ہم لوگ اکٹھا ہوئے ہیں چاہے قرآن پڑھ کر یا کلمہ یا درود پاک یا اور کوئی وظائف کے ذریعے سے اپنی معبود کے بارگاہ میں ہم دعا کو ہوتے ہیں کہ پروردگارا میرے مولا تیرے حبیب و محبوب کے وسیلے سے ہمارے فلاں عزیز یا ہمارے رشتہ دار یا ہمارے ابا یا ہمارے کوئی فلاں صاحب کے اے اللہ تیری رحمت اور تیری کرم سے اے مولا جو کچھ کے تلاوت قرآن یا وظائف ہوئے ہیں مولا اپنے حبیب کے صدقے سے قبول فرما کر اس کی مغفرت کر یہی دعا کرتے ہیں نا کہ میرے دوستو اور بزرگوں یہ تو مرنے والے کے لیے ہم دعا کرتے ہیں اس کی بہتری اچھائی کے لیے کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے یا اس کی مغفرت کرے لیکن میرے دوستو اور بزرگوں ہم نے یہ بھی سوچا ہوا یا ہم نے یہ بھی سمجھا بھی ہے یا ہم نے یہ غور کیا ہے کہ کل جس طریقے سے ان کا انتقال ہوا آج اس کے اہتمام کے لیے ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں کل خدا جانے ہماری جب موت ہوگی جب ہم مریں گے تو لوگ اسی طریقے سے آئیں گے یا نہیں بھی آئیں گے تو میرے دوستو اور بزرگوں رہتے زندگی ہی میں ہی بھی جو بھی کوئی گناہ کیے ہیں جو خطا کیے ہیں لوگوں کے دل دکھائے ہیں آپ نہیں کیے ہیں لیکن میرے دوستو اور بزرگوں آپ اس کو دل میں خیال کیجیے اور اس سے توبہ کیجیے توبہ کیجئے تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں آپ کو جب جانا ہو تو آپ رسوا نہ ہو شرمندگی نہ اٹھانی پڑے آپ کی نیکیاں کم نہ ہو آپ کی نیکیاں کم نہ ہو آپ جو ہے گناہوں کے سبب ایسا نہ ہو کہ اللہ کے طرف سے یہ حکم ہو جائے کہ لیا کے اسے ڈال دو جہنم میں لیا کے ڈال دو تو میرے دوستو اور بزرگو موت سب کو آنی ہے موت مسیحا کو اپنا شاہ مدینہ دوا اب کسی سے لینا نہیں کون ہے مسیحا ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شاہ مدینہ دوا اب کسی سے لینا نہیں ہے موت نے یہ کہا کوئی چھوٹا یا بڑا موت نے یہ کہا کوئی چھوٹا یا بڑا میرے پنجے سے بچ کر
कहाँ जाएगा। ये जमीन आसमां सब उन्हीं के तो है, ये जमीन आसमां सब उन्हीं के तो है, उनको नाराज होकर कहाँ जाएगा। आयना आयना गर्ज हाथों में है, आयना आयना गर्ज हाथों में है, आईने से बाहर तू कहाँ जाएगा। मौत ने ये कहा कोई तो ये मौत है। अब जो आईना शीशा हम अपने सामने रखते हैं तो अपने आप को देखते हैं, तो मौला तबारक ताला के निगाह से आप सब बच पाएंगे। किस वक्त बचेंगे? हर वक्त रब तुम्हें देख रहा है और अब देख रहा है तुम क्या कर रहे हो। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, दुनिया के मालो दौलत, दुनिया के मालो मता, दुनिया के ख्वाहिशात और दुनिया के डिग्री पाने के लिए लोग हर वक्त कोशा है, हर वक्त मेहनत कर रहा है, इसी जद्दोजहद में लगा हुआ है कि कैसे हमें हमारे घर में दौलत हो, दौलत के अनुमार हो, दौलत अभी वहां हो कि सबसे दौलत को मैंने आगे हो। डिग्रियां हमारे पास बहुत हो, डिग्री पे डिग्री हासिल करते रहे, ओहदा पे ओहदा हासिल करते रहे, लेकिन ये भी कभी सोचा है कि मर के एक दिन जाना है, मर के एक दिन जाना है, और जब हम मर के जाएंगे तो हमारे नेकियों के अंबार हमारे सामने हो और रब का ये फरमान हो, ए मेरे बंदा मन घबराओ, तुमने फलाने नेकी किया था, ये देखो वो पहाड़ के शक्ल में ने किया। जिस तरह से मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर कोई शख्स अगर किसी के साथ नेकी करता है, वो नेकी का बदला अल्लाह जरूर देता है और देता है, तो एक दिन वो नेकी जो तुमने जो कम समझा था, हकीर समझा था और छोटा नेकी समझा था, एक दिन वो पहाड़ के शक्ल यानी वो हद के पहाड़ के शक्ल में वो नेकियों का ढेर होगा और अल्लाह का होगा। जाओ वो नेकियां ले लो और जा करके अपने नेकियों को पूरी कर दो। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, तो मुझसे यही कहना है, मैं तकरीर करने के लिए आया, बल्कि आपको सिर्फ समझाने के लिए आया हूँ। देखिए तकरीर करना और तकरीर सुनना, तकरीर करने वाला भी होनी चाहिए और तकरीर सुनने वाला भी होनी चाहिए। अगर तकरीर सुनने के बाद, बयान सुनने के बाद आप अनसुनी करते हैं और बयान सुनने के बाद आप उसको नहीं मानते हैं, बयान सुनने के बाद आप अपने आप मकाम में नहीं रहते हैं और हट जाते हैं, सुनने के बाद आपको गौर करना पड़ेगा और आपको मानना पड़ेगा, उस पर अमल करना पड़ेगा और अमल करके दिखाना भी पड़ेगा। अब मालूम हुआ कि मुंह से कह दिया और कहने के बाद अमल तो है ही नहीं, अमल के कोई अता पता नहीं है, वो गायब है। इसी तरह से मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अमल करना पड़ता है, अमल करने से जिंदगी बनती है, अमल करने से जिंदगी बनती है। इसीलिए शायर ने कहा है कि अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी और जहन्नम, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपने फितरत में न नूरी है न नारी है। मिटा दो अपनी हस्ती को, मिटा दो अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहते हो ये दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार हो। तो मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, ये देखो अमल करना पड़ेगा, क्या है अमल करना पड़ेगा। जिस तरह से मौला तबारक ताला ने अपनी किताब के जरिए से, अपने नबी के जरिए से हमें इस बात के इल्म दे दिया है कि मौला तबारक ताला तुम्हारी किस अदाओं से खुश है और तुम्हारे किस अदाओं से ना खुश है, और कौन सा तुम काम करोगे तुम्हारे रब तुमसे राजी होगा और कौन सा काम तुम करोगे तो मौला तुम्हारा राजी नहीं होगा। अब यहाँ बयान सुनने के लिए आए हो, सब लोग सुन रहे हैं,
सबकी कानें सुन रही है, सबकी आंखें देख रही है, उनका जिसने सर सुन रहा है। लेकिन ये न कहना कि कोई सुनाने वाला नहीं था, कोई बयान नहीं किया था, कोई हमें समझाया नहीं था। अल्लाह के कुरान कहता है, सूरह यासीन है, اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون। आज के दिन हम तुम्हारे मुंह पे मुहर मार देंगे। क्या मतलब? मैदाने हश्र में जब वहां सब इकट्ठा होंगे, आज जब यहाँ पे सब इकट्ठा हुए हैं, ऐसे मैदाने हश्र में मौला का जो हुक्म है, मौला का जो कानून है वो अटल है, अल्लाह का फरमान अटल है, जो बयान है जो अल्लाह ने कहा है वो होके रहेगा। जमीन हिल सकती है, जमीन फट सकती है, आसमान तबाही के लिए चेहरा खोल सकता है, लेकिन रब का फरमान कभी बदल नहीं सकता, वो होके रहेगा। हर शब्द को मौत का मजा चखना है, सारी दुनिया फना हो जाएगी, बाकी रहने वाली जात सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक की है। आज हम लोग जो अपनी जिंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, वक्त को बर्बाद कर रहे हैं, दिन रात सब कटता चला जा रहा है, अमल कुछ भी नहीं, वाह वाह हाहू हंसी मजाक ठट्टा एक दूसरे का तंकीद करना, कीचड़ उठाना, न जाने क्या है तो हम बस और क्या क्या न जाने क्या क्या लगा देते हैं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, कभी अपने गरीबान में झांक करके देखो कि अल्लाह के यहाँ जाना है, हर बात के हिसाब देनी है। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मेरे दोस्त जो चीज है जो हक बोलेगा उसका हक का बदला होगा, अल्लाह के यहाँ हिसाब होगा। क्या है? या तो जजा या तो सजा। क्या है? अल्लाह के यहाँ ये दुनियावी इंसाफ नहीं है, दुनियावी पंचायत नहीं है, दुनियावी कानून नहीं है। जो जो अपना कानून बना लिया, मौला का कानून बनाया हुआ है, वो एक एक चीज का हिसाब देगा। तो क्या आप क्या समझ रहे हैं कि अल्लाह के यहाँ एक चीज की हिसाब, एक एक रत्ती की हिसाब होगा? मरना है अटल है, मौत आएगी मरेंगे। जिस तरह से और लोगों को हम लोग देखते हैं, ये मरने के बाद रिश्तेदारों को, अजीजों को, अकारीबा को खबर देते हैं, उसके लिए एहतमाम चालू करते हैं, एहतमाम शुरू करते हैं, दफनाने के लिए, कफनाने के लिए, कब्र खोदने के लिए और कुछ लेके आया, तैयारी बनाते हैं और कांधे पे लेकर के कब्रिस्तान में ले आकर के वहाँ पे सुपुर्द खाक कर देते हैं और दुआ करते हैं, मौला उसके साथ तो क्या करेगा। लेकिन मेरे दोस्तों यही है कि जजा और सजा है, औले मोहम्मद औले खुदा है, औले मोहम्मद औले खुदा, फरमान न बदला जाएगा और बदलेगा जमाना लाख, मगर कुरान न बदला जाएगा। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हक दो और हक न छोड़ो, हक दो इसी बात के लिए है कि दुनिया में सबसे ज्यादा हर एक आदमी हक लेना चाहता है, लेकिन हक देना नहीं चाहता। हर आदमी हक लेना चाहता है और हक देना नहीं चाहता है, तो इसी बात की लड़ाई ज्यादातर दुनिया में है कि हक देंगे लेकिन हक देंगे नहीं। लेकिन हक तबारक ताला के यहाँ हर चीज की ज़र्रा ज़र्रा रत्ती रत्ती बराबर हिसाब होगा। वाकिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व अला बरकातुहू।